पीछे में थोड़े पीछे में लो। जैसे सूचना मिल रही है कि गुरु जी यहाँ वगैरह पहुँच गए हैं और अभी निशान साहब की व्यवस्था है ना उनको यहाँ उद्घाटन करेंगे, आगाज करेंगे और उससे यहाँ पर हमारे सभा के द्वारा गुरु जी के द्वारा कभी नहीं रहते हैं। और भी हमारे संत जो मंच पर बैठे हैं वो सभी आदर के योग हैं, पूजनीय हैं। सतगुरु निरंजन जी महाराज जी के दर्शन करने के लिए और आज स्थापना समारोह के अंदर जो गुरु महाराज जी ने अपने दर्शन देकर सात संगत को अपने दर्शन दिए और सतगुरु रविदास जी ने कहा कि बहुत दिन बिछड़े थे माँ को जन्म तुम्हारे लेके। आज हमारी संगत गुरु जी के बड़े मन और श्रद्धा से दर्शन कर रही है और सतगुरु जी ने कहा कि मन में संतोष रखिए, सबकी करिए सेवा, सेवा सब कुछ देते हैं, सेवा ही मत दिया गिर। सतगुरु निरंजन दास महाराज जी की सेवाएं बनारस काशी के अंदर और सचखंड बल्लभ दरबार के अंदर, पुणे के अंदर, पूरे देश विदेश के अंदर सतगुरु महाराज जी की सेवाएं चल रही हैं। और सतगुरु जी ने कहा कि सब संतों को बंदगी अपनी अपनी तोड़, सब दिवे की पाखी सिर पाथी के मोड़। सतगुरु राम जी महापुर विद्याल लोग से प्रभु
रामदयाल जी महाराज जी की, संत कृपादास जी, संत मोहम्मद जी, संत मोहम्मद जी, सतगुरु रामदयाल जी, जिन संतों की तपस्या से आज ये सात संगत के और सतगुरु निरंजन दास महाराज जी के दर्शन हो रहे हैं। 3 मार्च 1926 को इस मंदिर की स्थापना और आज नए निशान साहब की स्थापना और टीवी मीडिया के हमारे पत्रकार आए हुए हैं और हमारे सतगुरु जी के साथ जो स्टाफ आया हुआ है और हमारे हरियाणा से भी जो सेवादार स्टाफ आया हुआ है, हरियाणा सरकार की तरफ से भी उनका भी अभिनंदन, पंजाब सरकार से जो आए हुए हैं हमारे बुद्धिजीवी उनका भी अभिनंदन। और सतगुरु रविदास महाराज जी की वाणियां हमें ज्यादा से ज्यादा पढ़नी चाहिए। जो सतगुरु रविदास जी के दर्शन कर रहे हैं तो सतगुरु की वही पढ़नी पड़ेगी और जो सतगुरु जीवन को निहाल करना है तो सतगुरु निरंजन दास महाराज जी और महापुरुषों के दर्शन आप जरूर करें। जैसे सतगुरु जी ने कहा कि धर्म किए के फल, संत मिले 4 फल और सतगुरु मिल जाए तो अनेकों फल। तो आज सतगुरु के दर्शन कर रहे हैं, नहीं तो आप टीवी के जी देखिए पूरे देश विदेश के अंदर घूमते हैं, वो भी सतगुरु रविदास जी की वाणी का प्रचार प्रसार करते हैं। और संत जयदास जी और हमारे जितने पूजनीय संत मेघदास जी यहाँ पर पहुंचे हैं सब। हाजी तो इधर मानव सम्मानियों के श्री 108 महाराज सभी का धन्यवाद। बड़ी गुसाई यहाँ पर मौजूद को बहुत बहुत धन्यवाद और रमेश जी मेरे साथ गुरु को बहुत बहुत धन्यवाद। अभी शेठ जी जी सभी को बहुत बहुत धन्यवाद दी। तो और मैं निवेदन करूँगा श्री अशोक सेवाल जी से तो जितने भी बाकी सभी नीचे बैठे ये सभी को होता है अनुशासन का नीचे बैठे सभी दर्शन दीदार करें गुरु जी के सभी सत्यों के। तो आज साहब को उद्घाटन देना किया श्री सुभाषचंद्र गुरु निरंजन दास जी महाराज जी ने उनको जिला सभा के द्वारा संतों के द्वारा सम्मानित किया जा रहा है तो उनको सम्मानित करें। और जब हरियाणा से आपको भी धन्यवाद सबको तो साथी दिन बैठेगा बात करने को जाएंगे अनुशासन बना के रखें। इनके बाद मेरा संत लेखराज जी महाराज जी को सम्मानित करें। संत लेखराज जी महाराज जी को सम्मानित करें और इनके बाद जो है संत मंदिरदास जी महाराज जी को सम्मानित करें और अध्यक्ष महोदय श्री 168 श्री जयनाथ जी महाराज को सम्मानित करें। श्री जैन काशी जी झारखंड उनको सम्मानित करें। संत श्री सुंदर जी महाराज हिमाचल प्रदेश उनको सम्मानित करें। संत मेघदास जी महाराज उनको सम्मानित करें। सभी संतों को बारी बारी से सम्मानित करें और संत रोशनी गांधी महाराज जी से निवेदन आगे चले जाए। हाँ जी आगे चले जाए आगे आगे चले रोशनी गांधी को सम्मानित करें गुरु जी। और जो सिक्योरिटी गार्ड आए हुए हैं तो बल्ला से उनको भी सम्मानित किया जाएगा। और एक मोटरसाइकिल जो किसी ने चोरी कर लिया जिसका नंबर है PB 65 AC 649 PB 65 AC 0649 जो है मोटरसाइकिल है मंदिर से डेरा बसी से। तो ये मोटरसाइकिल बिना चोरी हो गई है तो कृपया जिसको ये दिखाई दे तो इसको जना यहाँ पर जमा करा दे। कोई ऐसी जना कोई सजा नहीं होगी अन्यथा गुरुओं की मार में उसको अवश्य पड़ेगी। और इनका नंबर है 82 94 78 0563 और 7973303827। और जो सिक्योरिटी गार्ड है अभी सूचना ही है तो जना वहाँ पर जना सम्मानित करेंगे जो ऑफिस है वहाँ पर सम्मानित किए जाएंगे। और ग्रुप है वो गुरु का आशीर्वाद प्राप्त करेंगे। गुरु निर्मल आगे पर जिसे निवेदन है थोड़ा सा तो भी आशीर्वाद दिलवाएं और आगे आ जाइए आगे आ जाइए। हाँ जी संत जी हमारे आगे चले जाइए आगे हाँ जी गुरु जी को भी आगे ले लें क्योंकि
हाँ जी आगे से हाँ जी गुरुजी हाँ जी गुरुजी सुदेव दादी महाराज जी 1 मिनट है